इसकी एक खूसियत यह है औरतों के ताल्लुक में कि आम हालात में ऐसी मरीजा को कब्ज नहीं होती मगर हमल हो तो कब्ज हो जाती है बस अगर कोई ऐसी मरीजा हो जिसको सिर्फ हमल के दौरान कब्ज हो वहां ये दवा जो है उसकी निशानदेही हो जाती है ये ऐसे मॉनिटरिंग पॉइंट्स आपको याद रखने चाहिए क्योंकि आपको फिर बहुत सी दूसरी सरदर्दियों से बचा लेते हैं ये ऐसा जहन में नक्श होना चाहिए कि जहां आपने किसी औरत ने कहा जी मैं मुझे कब्ज है आपको पूछना चाहिए कि कब्ज दायमी है हमेशा से थी या इस प्रेगनेंसी से इसका ताल्लुक है तो अगर वो कहेगी सिर्फ प्रेगनेंसी के वक्त होती है तो बाकी इलामतों में भी एल्यूमिना की निशानदेही हो गई अक्सर ऐसी मरीज एल्यूमिना ही की होगी इसलिए फिर बाकी झगड़े खत्म हो जाते हैं ऐसे मरीज की अक्सर दवाओं में एल्यूमिना को काम करना चाहिए मगर जरूरी नहीं है फिर मैं यही बताता हूं कि ये आमतौर पर मेरी जो तजुर्बे में आई हुई बातें हैं वो मैं बता रहा हूं कि इस तरीक पर मैं इलाज करता रहा हूं उससे मुझे बड़ा फायदा पहुंचा कि बस खास अलामतों को ऐसा उस दवा से बांध दिया मजबूती से कि जब इत्तफाकन वो अलामत कहीं सामने आई तो वक्ती मरज में तो फायदा हुआ ही मुस्तकिल उस मरीज की पहचान में मुझे फायदा हो जाता था हमारे मौलुल्ला सब की दो भांजियां थी एक, एक को मैं एक का ने उन्हें रखा हुआ था एक का सिलीशा रखा हुआ था वो बच्ची थी उस वक्त और जर्मनी में मुझे मिली तो पहली दफा मैंने कहा तुम को कौन हो मैं ब्रायउनिया हूँ पहले मैं हैरान रहो ब्रायउनिया है? क्या मतलब तो क्या आपको याद नहीं आप जब वक्फ जदीर में होते थे तो हमारी उम्मीद आपको बस लाया करती थी तो आपने मेरा नाम ब्रायनिया रखा हुआ था और मेरी बहन का सिलीशिया और अब तक हमें वही दवाएं काम आती हैं उसने बताया कि अभी भी जब भी मुझे तकलीफ हो मैं ब्रायनिया इस्तेमाल करती हूँ और इला माशा उस किसी और दवाई की जरूरत नहीं पड़ती तो ये मैं कह रहा हूं कि ये फायदा हो जाता है वरना होम्योपैथ को इतने सवाल करने पड़ते हैं और इतने बारीक सवाल करने पड़ते हैं कि मुसीबत बन जाती है और इतना वक्त रोजमर्रा होता नहीं